मसनद गम बिछाई जाती है, मसनद गम बिछाई जाती। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टुडे आई एम हियर विद द हुसैनी स्कूल ऑफ ज़दारी यूथ टू परफॉर्म अ मजलिस, and today we are commemorating not one but two shaheeds of Karbala, Hazrat An and Hazrat Muhammad. I'm Ali Sadaf and I'm Aliya Masa. Hazrat An and Muhammad were the sons of Bibi Zainab. Sayyida Zainab alayhi salam was the daughter of Imam Ali alayhi salam and Sayyida Fatima. She is the shining sun in the history of Islam and of humanity. On the day of Ashura, all the women and children cried as they saw their loved ones die, except for Bibi Zainab alayhi salam. She did not cry for her sons, An and Muhammad alayhi salam, because she said, "I made them sadaqa for my brother Hussein alayhi salam." But she was heartbroken when she saw Hazrat Ali Akbar getting killed, because she loved him more than her own children. She's the one who raised him since he was a newborn baby. Let's start the majlis with the tilawat. I invite Ali Mehdi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وهيدر القراء ما شاء الله. Now let's hear Salam recited by Najaf Ali. Do Shahzade आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, ज़ैनब दे दो बे बटरे अकबर असगर दो बारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, ज़ैनब गुरबत दे आलम बिच कुर्बानी आप तैयार कीती, ज़ैनब गुरबत दे आलम बिच कुर्बानी आप तैयार कीती, पानी नहीं सी शहजादे अदे हनुमान अलवाल सवारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, कदी अकबर असगर दे कासिम कदी आन मुहम्मद ते गादी, कदी अकबर असगर ते कासिम कदी आन मुहम्मद ते गादी, शबीर दवेरा उजर गया जद वारी वारी सारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद बिच करबल दे मारे गए, दो शाहजादे आन मुहम्मद, दो शाहजादे
ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਦੇ ਸਨ ਸਾਡਾ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਸਲਾਮਾ ਜਦੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਦੇ ਸਨ ਸਾਡਾ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਸਲਾਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਲਾਡਲਾ ਰੋ ਆਕੇ ਮੇਰੇ ਮਾਸੂਮ ਸਹਾਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਏ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਲੋਕੋ ਇੰਜ ਸਮਝੋ ਜਾਫਰ ਹੈਦਰ ਨੇ ਏ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਲੋਕੋ ਇੰਜ ਸਮਝੋ ਜਾਫਰ ਹੈਦਰ ਨੇ ਸਭ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਜਬ ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਬ ਲਰਨ ਲਰੇ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਸੀ ਉਹ ਪਿਆਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਬਟਰੇ ਅਕਬਰ ਅਸਗਰ ਦੋ ਵਾਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਦੋ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਔਨ ਮੁਹੰਮਦ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮਾਰੇ ਗਏ Hazrat Aun o Muhammad were thirsty, but didn't go to River Farad? No, they did go to River Farad, but then they remembered what their mother Sayyidah Zainab told them, that don't drink water until Bibi Sakina and Hazrat Ali Asghar have water. So they didn't even drink a single drop from River Farad. I would now like to invite Maulana Muhammad Taqi Mehdavi to recite the hadith. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار آپ تمام کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے اور ہم سب کی نوکری کو امام صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ الطیبین الطاہرین ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا درود پڑھتی جگہ محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم میرے عزیز دوستوں میرے بھائیوں میرے ساتھیوں مسلسل آپ کی خدمت میں ایک آیت کو سنام کلام میں پیش کرنے کا شرف حاصل کیا جا رہا ہے لیکن اب تک اس پر گفتگو کرنے کا موقع نصیب نہیں ہوا تو آج انشاءاللہ ہم اس پر گفتگو کریں گے سورہ احزاب کی آیت نمبر 23 ہے یعنی سورہ نمبر 33 آیت نمبر 23 کے اندر اشارہ ہوتا ہے کہ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه مومنین میں سے بعض افراد ایسے ہیں سارے مومنین کی بات نہیں کی جا رہی من المؤمنین رجال بعض مرد ایسے ہیں اور یہاں پر مرد سے مراد وہ نہیں کہ جو ظاہر میں مرد نظر آتا ہے بلکہ کچھ خواتین ایسی ہیں کہ جو مردوں سے زیادہ قربانی دینے والی اور مردوں سے زیادہ مردانگی دکھانے والی ہوتی ہیں اسی طریقے سے جو بچے ہیں وہ بھی بعض مقامات پر جس طریقے سے کربلا کے اندر جو بچے نظر آتے ہیں وہ واقعا مردانہ طریقے سے جنگ کرتے ہوئے دکھائی دیے اسی طریقے سے جو بوڑھے ہیں کربلا کے اندر وہ بھی اس آیت کے اندر جوان مرد کے نمونے کے طور پر ہمارے سامنے آتے ہیں کہ جنہوں نے بڑی جرت کے ساتھ اور بڑی شجاعت کے ساتھ مقابلہ کیا ہے دشمنوں کا تو مومنین میں سے بعض مرد اور بعض افراد ایسے ہیں کہ صدقوا ما عاهدوا الله علیه جو وعدہ انہوں نے پروردگار سے کیا تھا اسے سچ کر دکھایا فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ان میں سے بعض کو موت آ گئی پروردگار ہی کے راستے میں
وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَذِرْ اور بعض ایسے ہیں جو اپنی موت کا انتظار کر رہے ہیں, یعنی انہیں یقین ہے کہ ہمیں اسی راستے پر چلنا ہے اور اس کے علاوہ کوئی راستہ سعادت کی طرف اور نیکی کی طرف اور کامیابی کی طرف نہیں لے کے جا سکتا, صرف یہی راستہ ہے کہ ہم دنیا کے اندر رہ کر دنیا میں نعمتیں دیکھنے کے بعد, دنیا میں عجائبات دیکھنے کے بعد جو ان نعمتوں کا پیدا کرنے والا ہے اس تک ہم پہنچے. وما بدلوا تبدیلا اور ان کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں نظر آتی اس حوالے سے کہ کبھی بھی خدا سے غافل نہیں ہوتے. یہ آیت کس کی شان میں نازل ہوئی؟ روایتوں کے اندر آیا ہے کہ یہ آیت تین ہستیوں کی شان میں نازل ہوئی, ایک حضرت حمزہ, ایک حضرت جعفر طیار اور ایک حضرت مولا متقیان علیہ الصلوۃ والسلام. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت حمزہ اور حضرت جعفر طیار جنہوں نے پروردگار سے کیے ہوئے وعدے کو سچ کر دکھایا اور جام شہادت نوش کر لیا, دین اسلام کی راہ میں خدمت کرتے رہے کرتے رہے یہاں تک کہ انہیں موت آ گئی. آیت کا ایک حصہ ان دو ہستیوں کی شان میں آیا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ اور وہ جو اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے, ابھی بھی راستہ ان کا بھی وہی ہے اور پروردگار سے کیے ہوئے وعدے کو یہ سچ کر دکھا رہے ہیں. وہ جو تیسری ہستی وہ کون ہے؟ وہ مولا متقیان تھے. اور سب جانتے ہیں کہ 47 ہجری کو مولا متقیان کو بھی شہادت کی موت نصیب ہوئی. تو ان ہستیوں نے ہمیں بتایا ہے کہ زندگی گزارنے کس طریقے سے ہے. بعض افراد وہ ہیں کہ جب دنیا میں آئے ہیں اور بہرحال دنیا والوں کے لائف سٹائل کو دیکھا ہے یا دنیا کی رنگینیوں کو دیکھا ہے تو اسی کے اندر گم ہو گئے ہیں. جس طریقے سے مولا متقیان المؤمنین حضرت علی بن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ الدہر فی صرفہ عجیب وغفلت الناس فیہ عجب, فرماتے ہیں کہ دنیا اپنی گردش میں بہت عجیب ہے. یقیناً دنیا کے اندر بڑے بڑے عجائبات موجود ہیں, یعنی اگر انسان خود اپنے آپ سے ہی شروع کرے تو کتنے ہی ایسے سسٹمز انسان کے اندر چل رہے ہیں اور اتنی ایسی چیزیں چل رہی ہیں کہ جو اب تک کشف نہیں ہوئی ہیں, ڈسکور نہیں ہوئی ہیں, آہستہ آہستہ ڈسکور ہو رہی ہیں, اور جتنی ڈسکور ہو رہی ہیں اتنا ہی خدا کی ذات پر یقین ہو رہا ہے کتنا علیم اور حکیم ہے پروردگار. اسی طریقے سے دنیا کی ہر چیز, حتیٰ چونٹی کی ہم مثال لے لیں اور کسی بھی جانور کے اندر ہم جو سائنسدان ہیں, جو ڈاکٹر حضرات تحقیق کرتے ہیں, تو ایک ایک چیز میں کتنے کتنے دنیا اور عجائبات پوشیدہ ہوتی ہیں. تو مولا متقیان فرماتے ہیں کہ دنیا کی ایک ایک چیز بڑی عجیب ہے, دنیا اپنی گردش کے اندر بڑی عجیب ہے, جو واقعا دنیا ریوالو ہو رہی ہے اور دنیا چل رہی ہے جس طریقے سے اس پورے سسٹم کے اندر, وہ بڑا عجیب ہے. لیکن فرماتے ہیں کہ ایک چیز اس سے بھی زیادہ عجیب ہے, وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ جو اس دنیا کے عجائبات کو دیکھنے کے بعد ان عجائبات کے پیدا کرنے والے تک نہ پہنچ سکے اور اس سے غافل ہو جائے, وہ اس سے زیادہ عجیب ہے. کہ انسان عقل دی ہے, انسان معرفت کے ساتھ سمجھ سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی انسان پروردگار سے غافل ہو جائے جو اس کائنات کا بنانے والا ہے, اس سے زیادہ عجیب ہے. اور یقیناً جب انسان علماء کی محفل میں ہوتا ہے, جب انسان عرفا کی محفل میں ہوتا ہے, اور جس زمانے کے اندر اصحاب ائمہ اطہار علیہ السلام کی محفلوں میں ہوا کرتے تھے, تو یقیناً پروردگار انہیں ہمیشہ یاد رہتا تھا, کیونکہ دیکھتے تھے کہ ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ یاد پروردگار کے ساتھ گزر رہا ہے. لیکن جب آج کے دور میں ہم دنیا والوں کے ساتھ ہیں, دنیا والے بس دنیا ہی کے اندر مگن ہو گئے ہیں اور انہیں خیال ہی نہیں ہے کہ دنیا کے بعد کی ایک زندگی ہے اور وہ حقیقی زندگی ہے, تو ہم بھی دنیا والوں کی دیکھا دیکھی کبھی کبھار اسی طرح کی زندگی گزارنے میں مصروف ہو جاتے ہیں. یہ یقیناً میں اپنے بھائیوں سے, اپنے نوجوانوں سے عرض کر رہا ہوں کہ بیدار ہو کر انسان زندگی گزارے, مجھے کس طرح سے, کس ڈائریکشن میں جا کر زندگی گزارنا ہے. اس کی مثال ایسے ہی کہ کشتی میں فرض کریں کہ سبھی سوار ہو جائیں اور کشتی میں سے ہر تھوڑی دیر کے بعد کچھ افراد کو اٹھا کر پھینک دیا جائے اور کشتی کو خالی بھی کرتے رہیں اور بار بار کشتی کے اندر کچھ نہ کچھ افراد پیدا ہوتے رہیں اور آتے رہیں جو ہماری دنیا کی مثال کی طرح ہیں, تو وہ افراد جو غافل ہیں پروردگار عالم سے وہ اسی کشتی کے اندر ہی گم ہو جائیں گے کہ یہاں پر نقش و نگار کیسے بنے ہوئے ہیں اور کتنی خوبصورت بنی ہوئی ہے اور اسی کشتی میں ہم کیسے اور اچھے طریقے سے سکون دہ انداز میں رہ سکتے ہیں. انہیں احساس ہی نہیں ہے کہ اس کشتی میں بلاخر انہیں بھی اٹھا کے پھینک دیا جائے گا, انہیں بھی نکال دیا جائے گا, تو جس پانی میں انہیں ڈالا جائے گا اس پانی کی تو معرفت حاصل کریں, اس کی تو فکر کریں کہ وہاں پر جانے کے بعد انسان کو کیسے زندگی گزارنی ہے.
तो कुछ लोग ऐसे हैं जो दुनिया में आने के बाद दुनिया ही के रंगीनियों में गुम हो गए और इतना गुम हो गए हैं, इतना गुम हो गए हैं कि हत्ता कब्रिस्तान से गुजरते हैं, हत्ता जनाजों को देखते हैं, लाशों को देखते हैं, लेकिन ये महसूस होता है कि तो किसी और को मौत आ गई, हमें भी मरना है और परवरदिगार के सामने पेश होना है। वाला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कर्बला के मैदान में अपनी शहजादी ज़ैनब कुबरा सलाम अलैहा से शा फरमाया था कि इन अहलस समाई यफूतून व अहलल अर्द यमूतून, जो जमीन वाले हैं उन्हें भी मरना है, जो आसमान वाले हैं उन्हें भी मरना है, हर एक को मौत आनी है, हर एक का सफर परवरदिगार की तरफ है। तो परवरदिगार को इंसान राजी करे, परवरदिगार की मोहब्बत को इख्तियार करे। अब परवरदिगार को राजी करने का मतलब क्या है? नाउज़ुबिल्लाह कभी कोई इंसान के ज़हन के अंदर, खासतौर पर बच्चों के ज़हन के अंदर ये ना आ जाए कि कोई जालिम और जाबिर बादशाह है कि जिसको हमें राजी करना है। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। परवरदिगार को राजी करने का मतलब यह है कि हम अच्छाइयों की तरफ आए, हम नेकियों के रास्ते की तरफ आए, अपने अंदर से जो बुराइयां हैं उन बुराइयों को खाली करें। यह है कि याद परवरदिगार का मतलब, यह है इंसान की आखिरत को याद रखने का मतलब कि मेरे अंदर से खुदा ना खास, खुदा ना खास्ता अगर तकब्बुर है तो तकब्बुर निकल जाए, अगर मेरे अंदर गइबत करने की बुराई है, झूठ बोलने की बुराई है, किसी पर तोहमत लगाते हैं, उन बुराइयों को अपने अंदर से खाली करें। तो ये परवरदिगार की याद का मतलब ये कि अपनी इस्लाह करना, अपने आप को बेहतर से बेहतर बनाना, ये है याद परवरदिगार का मतलब। इसीलिए हमें उलमाए किराम के जो वाकये मिलते हैं बड़े अजीब वाकयात हैं, इंसान ताज्जुब करता है कि कितना परवरदिगार की याद में वो मसरूफ थे और उन्हें मालूम था कि मेरी जिंदगी का ये हदफ है। हत्ता जो वो अफराद की जो रिलीजियस लाइफ बज़ाहिर गुजारते हैं, जो नौखान है, नात खान है, जो उलमा है, जाकिरीन है, यकीन उनकी जिंदगी बहुत अच्छी होती है, बहुत बेहतर होती है, लेकिन बिल आखिर कभी कभार इंसान ये इमेज बना लेता है कि मुझे वहां तक पहुंचना है, मुझे उस मेंबर तक पहुंचना है, मुझे इतने व्यूवर्स से पहुंचना है, मेरी इतनी व्यूवरशिप होनी चाहिए। ये इंसान के अहदाफ ना हो, इंसान का हदफ ये हो कि मुझे परवरदिगार तक पहुंचना है, मुझे अपने अंदर की सारी बुराइयों को खत्म करना है, ये मेरा असल मकसद है। तो मैं एक आलिम दीन की बात कर रहा था, आयतुल्लाह फिशारकी, बहुत बड़े बुजुर्ग, बहुत बड़े आलिम दीन, और वाकई उन्होंने जो ये काम किया है उसके बाद पता चलता है कि उनका मकाम मंजिलत कितनी बुलंद है। जो एक मशहूर वाकया है जो आजकल के जमाने में जरा और मारूफ हो गया कि जब उनके जमाने में एक वबा आई थी और लोग मरना शुरू हो गए थे और मुसलसल अमवात हो रही थी, तो उन्होंने ये नुस्खा दिया था कि तुम ज़ियारत आशूरा पढ़ो और ज़ियारत आशूरा को हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की वालदा को हदिया किया करो और उनको वसीला करार दो इमाम ज़माना के लिए, और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को वसीला करार दो परवरदिगार के लिए कि इस इन वसीलों के जरिए परवरदिगार हम पर से इस बीमारी को और मर्ज को दूर फरमाए। और उस अमल के बाद उनके जमाने में जितने भी शिया थे और जितने मोमिन उनके इलाके में और उनके शहर में, जहां तक ये बात पहुंची थी, जिन्होंने अमल किया, किसी एक की मौत भी वाक नहीं हुई। इस मेयार पर, उस मकाम पर आयतुल्लाह फिशारकी फाइज थे। आयतुल्लाह फिशारकी जो इतने बड़े मुश्तहिद, इतने बड़े आलिम दीन, अपने उस्ताद जो मिर्जा शिराजी होते थे, जो अपने जमाने के वो मुश्तहिद आलम थे, मर्जे तकलीद थे, कहते हैं कि जब हमारे उस्ताद का इंतकाल हुआ तो तकरीबन ये बात वाजे थी कि उसके बाद मुझे मुश्तहिद आलम माना जाएगा और मेरी तकलीद की जाएगी और मुझे मर्जा माना जाएगा। अब देखिएगा, मिर्जा शिराजी जिन्होंने तंबाकू की हुरमत का फतवा भी दिया था, जो बहुत मशहूर आलम दीन हमारे गुजरे हैं, शेख मुर्तजा अंसारी के बाद उनकी शोहरत सबसे ज्यादा थी, उनके बाद उनका जमाना था। तो मिर्जा शिराजी के इंतकाल के बाद जब इनके पास लोग आए कि आप सबसे काबिल हैं आज के दौर में और सबसे बड़े आलिम आप हैं, इसलिए हम आपकी तकलीफ शुरू करते हैं, तो उन्होंने फरमाया कि मैं मर्जा बनने के काबिल नहीं हूं। क्या फरमाया? मैं मर्जा बनने के काबिल नहीं हूं, किसी और की तकलीफ तुम करो, किसी और मुश्तहिद की तकलीफ करो, मुश्तहिदीन और हैं उनकी तकलीफ करो। जब उनके करीबी लोगों ने वजह मालूम की कि आगाजान आपको क्या हो गया, आपको लोग मुश्तहिद मानते हैं, मर्जे मानते हैं, सबसे बड़ा आलिम मानते हैं, आप कह रहे हैं कि लोग मेरी तकलीफ ना करें, क्या वजह है इसकी,
तो अपने खासुल खास अफराद को ये बात बयान की और ये बात हम तक पहुंचाना मकसद था कि इंसान गाफिल ना हो जाए इस जिंदगी से, ये ना समझे कि मैं दीनी काम कर रहा हूँ और मेरी दीनी एक्टिविटी से इंशाल्लाह परवरदिगार जो है वो मेरी आकिबत अच्छी करेगा, इंशाल्लाह जरूर परवरदिगार आकिबत अच्छी करेगा, लेकिन हमें अपनी तरफ से एफर्ट्स करनी है, अपने आप को बेहतर से बेहतर बनाना है। तो आयतुल्लाह फिशारकी ये कहते हैं कि बात यह है कि जब मेरे उस्ताद मिर्ज़ा शिराज़ी का इंतकाल हुआ तो बजाय इसके कि मुझे दुख दर्द होता कि इतने बड़े आलिम दुनिया से चले गए, इतनी खिदमत करने वाले दुनिया से चले गए, मुझे न जाने एक अजीब खुशी हो रही थी कि अब मेरी तकलीद होगी, लोग मुझे मुश्ताहिद मानेंगे, लोग मुझे मर्जा मानेंगे और इतने मेरे पास पूछने वाले लोग, सवाल करने वाले आएंगे, फतवा लेने वाले आएंगे, खुम जमा करवाने वाले आएंगे। ये जो मेरे जहन में मनसब की एक तस्वीर आई कि मर्जा बनने के बाद मेरा ये मकाम होगा, तो मुझे पता चल गया कि परवरदिगार अब भी मुझसे इस तरह से राजी नहीं है जिस तरह से मुझे परवरदिगार को राजी करना चाहिए था। अभी भी मेरे दिल के अंदर वो कोई ना कोई सियाह नुक्ता पाया जाता है कि जिससे शैतान मेरे दिल में दाखिल हुआ है और अपने उस्ताद की मौत पर मुझे खुशी होने लग रही है। कहते मैं चाहता नहीं था कि ये करूं, लेकिन अंदर से ये एहसास मेरे अंदर पैदा हुआ। लेकिन कमाल की बात ये है कि आयतुल्लाह फिशारकी ने कहा कि अगर मेरे अंदर ये खराबी पैदा हुई है तो मैं मर्जा बनने के काबिल नहीं, खुद दूर हो गए, खुद इस्तीफा दे दिया, खुद पसंद नहीं किया कि लोग मेरे पास आए और मेरे आवभगत करें, मेरे हाथ चूमे और मुसाफा करें और मुश्ताहिद माने, फरमा दिया नहीं मैं इस मनसब के काबिल नहीं। देखें उलमा कितनी एहतियात करते थे कि अगर दिल के अंदर कोई एक सियाह नुक्ता भी पाया जाता है तो उस नुक्ते को भी धो दें, उस नुक्ते को भी साफ और पाक कर दें। शायद ये वजह है कि आयतुल्लाह फिशारकी का नाम कई सारे मराजीन की नस्बत बहुत ज्यादा मारूफ है, बिलखुसूस उसी वाक्य की वजह से कि ज़ियारत आशूरा का जो उन्होंने नुस्खा दिया है उसके बाद परवरदिगार आलम ने उनके नाम को बाकी रखा और उनकी पहचान आज भी बाकी है कि आयतुल्लाह फिशारकी अपने जमाने के बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े आरिफ और बहुत मुत्तकी और परहेज़गार इंसान थे। तो ये सेल्फ असेसमेंट इंसान को बार बार करते रहना चाहिए ताकि इंसान परवरदिगार के रास्ते पर रहे, जो जिंदगी खुदा ने दी है इंसान को खुदा ही के रास्ते पर इंसान खर्च कर सके। और अब कई सारे वाकयात हैं, बस मैं चल जुमलों के अंदर इस बात को मुकम्मल करूं। इसी तरीके से एक बहुत बड़े खतीब ईरान की और बहुत बड़े आलम दीन मुफस्सिर कुरान जिन्होंने तफसीर नूर लिखी, आगा मुहसिन कराती, उन्होंने खुद इस बात को बयान किया और हमने अपने कानों से गुनहगार कानों से सुना कि ये फरमाते हैं कि एक मरतबा मैंने या हमने ये सुना है या उनकी किताबों के अंदर हमने ये तहरीर में पढ़ा है कि फरमाते हैं कि एक मरतबा मैंने ये नियत की कि मैं अब मजलिसों का हदिया नहीं लूंगा और मजलिसों की कोई फीस और पैसे नहीं लूंगा, सिर्फ और सिर्फ परवरदिगार की खातिर में मजलिस पढ़ूंगा, फीस अभी दे दिया। देखिए अगर कोई हदिया तलब भी करता है तो ये हलाल काम है, हर हलाल काम के लिए हदिया तलब करने में कोई हर्ज नहीं है फिक्र एतबार से, लेकिन अपने आप को पाक करने के लिए इंसान जितना अपने आप को पाक और पाकीजा करके खुदा के रास्ते में पेश करे परवरदिगार बहुत लुत्फ व करम करने वाले हैं। और वाकई ये जिंदगी ये मुख्तसर सी जिंदगी है, जिंदगी की लज्जतों में इंसान ना पड़ जाए, जो अबदी लज्जतें मिलने वाली है उसकी इंसान फिक्र करे। और इस नुक्ते की तरफ भी उलमा ने इशारा फरमाया कि इंसान अबदी जिंदगी फिक्र करे। अबदी जिंदगी का मतलब क्या है? हमारी ये 80 साल की जिंदगी है वो अबदी जिंदगी क्या 8000 साल की जिंदगी है, 80000 साल की जिंदगी है, 80 लाख साल की जिंदगी है, 80 करोड़ साल की जिंदगी है, कितने सालों की जिंदगी है इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। उस जिंदगी की फिक्र करे जो हमेशा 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 रहने वाली है। अल्लामा तबातबाई अपने दर्स के अंदर भी ये कहा करते थे, अचानक दर्स देते देते कह देते थे कि ए मेरे शागिर्दों, ए मेरे दोस्तों भाइयों, अपनी अबदी जिंदगी की फिक्र करो, वो जिंदगी जो हमेशा रहने वाली है उसकी फिक्र करो, ये जिंदगी तो खत्म हो जाएगी, अलबत्ता इसी जिंदगी से फैसला होने वाला है कि वो जिंदगी कैसे मिलेगी। तो हम ये अर्ज कर रहे थे कि आगा मोहसिन कराती जो इतने बड़े खतीब हैं उन्होंने फैसला किया कि मैं अब कोई हदिया नहीं लूंगा, सिर्फ परवरदिगार के रास्ते में मजलिस से पढ़ूंगा और सिर्फ परवरदिगार के राह में दर्स दूंगा। बहुत बड़ी कुर्बानी है, इंसान जहमतें करे इतनी तहकीक करने के बाद मतलब को अच्छे अंदाज में बयान करे, ये बहुत जहमत तलब काम है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा कि मैं कोई इसका हदिया नहीं लूंगा।
कहते हैं कि जब मेरा ये इरादा बन गया, मैंने कई सारी मजलिसें इस अंदाज में पढ़ ली, तो एक मरतबा जब मैं मजलिस पढ़ के फारिग हुआ तो वहां पर जो मजमा मौजूद था, मुझे बड़ा अजीब महसूस हुआ कि उन्होंने कोई ना दाद दी है, ना कोई तारीफ की है, ना कोई आकर इज्जत दे रहा है, मुसाफा कर रहा है। बड़ा ताज्जुब हुआ कि इस तरह के अजीब लोग हैं ये। मजलिस पढ़ने के बाद खैर वो बाहर निकले तो उनमें से एक तालिब इल्म था, इनसे तवक्को थी कि चूंकि तालिब इल्म है लिहाजा वो तो कम अज कम आकर तारीफ करेंगे, वो तो आकर मुसाफा करेंगे। तो जो तालिब इल्म जा रहा था, एक मतलब पीछे मुड़कर देखा तो पीछे मोहसिन कराती मौजूद थे। कहते हैं कि अब मुझे कुछ एहसास हुआ कि वो पीछे आएगा और मुझे आगे करके और मेरे बातें सुनते मेरे साथ आगे बढ़ेगा। लेकिन कहता है कि उसने भी अपना चेहरा मेरी तरफ किया और ऐसे रुख फेरा कि जैसे मुझे कुछ जानते ही नहीं है और कोई मैंने गलत बातें मिंबर से पढ़ दी हो, और गुस्से के अंदाज में वो आगे बढ़ने लग गया। मुझे बड़ा गुस्सा आया कि किस किस्म का आदमी है कि कम से कम एक शुक्रिया का लफ्ज भी अपनी जबान से अदा नहीं कर सका। लेकिन जब मेरे अंदर ये एहसास पैदा हुआ कि लोगों ने मेरी कदर नहीं की, तो मुझे फिर वो आयत नाजिल याद आई कि जो अहले बैत की शान में नाजिल हुई थी कि अहले बैत वो हैं कि जो नेकियां करते हैं तो ना उन्हें पैसों की लालच होती है और ना ही उन्हें तारीफ और शुक्रियों की लालच होती है। सूरह दहर के अंदर ये आयत मौजूद है, इरशाद होता है कि वला नुरीद मिनकुम जज़ाअ वला शकूरा, और ना ये परवरदिगार से कोई शुक्रिया चाहते, ना लोग लोगों का कोई शुक्रिया चाहते हैं, और ना ये किसी ख्वाहिश के अंदर ये काम करते हैं, नेकियां करते हैं, बल्कि ये अपने लिए ये नेकियां अंजाम देते हैं, सिर्फ परवरदिगार के रास्ते में, सिर्फ परवरदिगार को खुश करने के लिए नेकियां अंजाम देते हैं। तो ये बड़ा मकाम है, इंसान कुछ नेकियां करता है लेकिन कहीं ना कहीं उसे अपना जाती मफाद नजर आ रहा होता है तो वो शायद काम करता है। ये बहुत आला दर्जा है कि इंसान जिंदगी का एक एक अमल अंजाम दे तो परवरदिगार के रास्ते में अंजाम देता है। शहदाए करबला ने हमें यही दर्स दिया। आज जिन हस्तियों का जिक्र है वो हजरत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की दो शहजादे, दो लख्त जिगर, कि जिन्होंने वाकई बड़ी कुर्बानी दी है और खुद इस बीबी ने भी बड़ी कुर्बानी दी है जो पूरे सफर में आका हुसैन के साथ थी। और सफर खत्म हो गया करबला तो मौला हुसैन का, लेकिन इस बीबी का सफर तो करबला से शुरू हुआ है। और ये बीबी ऐसी है कि जब अपने दोनों शहजादों को करबला के मैदान में रवाना किया तो हत्ता उमर साद की आवाज आई, कहता है ये बीबी अजीब बीबी है, ये बहन अजीब बहन, कि अपने आंखों के नूर को भी अपने भाई हुसैन के लिए कुर्बान कर रही है। इंसान के लिए बड़ा सख्त होता है कि अपनी औलाद को किसी के लिए कुर्बान करे, लेकिन शहजादी ने अपनी औलाद को भी अपने इमाम के लिए कुर्बान कर दिया। ये बीबी वो है, जब एक मरतबा करबला के मैदान में वक्त आया कि जब हत्ता हजरत अली अकबर का लाशा भी आ गया और ये दोनों शहजादे जिंदा थे, अपनी मादर ग्रामी की खिदमत में आए, मादर ग्रामी ने देखा, कहने लगी बेटा क्या आप तक जिंदा हो, ये करबला की माए हैं, बड़ी अजीब माए हैं। दुनिया की हर माँ की ख्वाहिश होती है कि अपने बच्चे को बचा ले, लेकिन करबला की माँ की ख्वाहिश ये है कि मेरा बच्चा राय हुसैन में, राय खुदा में कुर्बान हो जाए। अल्लाह अकबर, सलाम हो इसी माओं पर। दोनों बच्चों ने कहा कि मादर गिरामी हम तो जाना चाहते हैं लेकिन मामू जान इजाजत नहीं देते, अगर आप मामू से इजाजत दिलवा दें तो हम जाने के लिए तैयार। बिलाखिर इजाजत मिली, दोनों शहजादे चले। किसी शायर ने क्या खूब कहा कि ज़ैनब के लाल रन की फजाओं पछा गए, ज़ैनब के लाल रन की फदाओं पछा गए, कुछ पल में लश्करों के कदम लड़ खड़ा गए, घबरा के शिमर ने उमर सास से कहा हैदर के साथ जाफर तैयार आ गए। वो बेहतरीन जंग दोनों शहजादों ने की कि लोगों को हैदर कर्रार की जंग याद आ गई, लोगों को जाफर तैयार की जंग याद आ गई, क्योंकि उन्हीं के पोते उन्हीं के नवासे थे। जंग करते रहे, लड़ते रहे, लेकिन बिलाखर वक्त आया कि जब जमीन करबला पर आई, आवाज दी मामू जान मदद को आइए, आका हमारी मदद को आइए। मौला हुसैन लाशे पर पहुंचे, लाशे को खेमे तक लेकर आए,
लेकिन अब सुनेंगे वो बहन जो अब तक खेमे में मौजूद होती थी और अपने भैया को परोसा पेश किया करती थी, तसल्लिया दिया करती थी, एक गिलास का इस्तकबाल किया करती थी, अब वो बहन दिखाई नहीं देती। और क्यों दिखाई दे? अरे जो अपने बच्चों को खुदा की राह में सदका कर दे, फिर खुदा से किसी शुक्रिया की तवक्को नहीं रखती, बल्कि खुद बीवी ने सजदे माबूद अंजाम दिया। परवरदिगारा तेरा शुक्रिया कि तूने मेरे बच्चों की कुर्बानी को भी कबूल कर लिया। यही बीवी जब मदीना पहुंची तो एक मरतबा अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार ने सवाल किया, बीबी मैंने सुना है आप मेरे बच्चों की लाशें का इस्तकबाल करने के लिए दर खेमा में तशरीफ नहीं लाई, आखिर इसकी वजह क्या है? सुनेंगे बीबी ने एक और जवाब दिया, फरमाने लगी अब्दुल्ला मैं अपने हुसैन को शर्मिंदा नहीं करना चाहती थी, नहीं चाहती थी कि आका मेरे बच्चों को लाकर मेरी निगाहों में निगाहें डालकर शर्मिंदा हो जाए, तेरे बच्चे भी मुझ पर कुर्बान। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन الا ولعنه الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون پروردگار تجھے واسطے ناز کرو مال حضرت سیدہ کائنات میں ناز کو جگہ نصیب فرما پروردگار اے ناز کے صدقے میں ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کی مغفرت فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما پروردگار اخلاص کے ساتھ ساری عبادت انجام دینے کی توفیق عطا فرما परवरदिगार आजादारियों में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की नसीब फरमा हम सबको शहदाए करबला का जज्बा ईमानी नसीब फरमा हजरत औन मोहम्मद की तरह हमारे नौजवानों को जज्बा शहादत अता फरमा हजरत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत पर हमारी ख्वातीन को अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा परवरदिगार चारदा मासूमीन की ज़ियारत हम सबको अता फरमा उनकी मोहब्बत के साथ जीना और मरना नसीब फरमा उनकी शफाअत से हम सबको बहरमन फरमा और कायम आले मुहम्मद हजरत हुज्जत इब्न अल हसन के ज़हूर में तअजील फरमा उनके आवान व अंसार आशिकीन व मुहिब्बीन में शुमार फरमा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Heartbreaking aside, now let's hear it all. Shabir ka tum sadqa ho ab khaymon mein beta tum lo Hey, my-
lunchless with us. That will be all with the youth of Hussaini School of Hazadari for today. We will see you guys tomorrow, inshallah. Thank you and Kula Hafiz. हे मातों सदा रहे और इससे सेवा रहे, ये मातों सदा रहे।